हेलो फ्रेंड्स, ये वीडियो आरआरबी एलपी सीबीटी 2 ट्रेड आरएसी के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लेके आ रहा हूँ। तो स्टार्ट करते हैं। व्हाट इज़ द एडवांटेज इन सेंट्रल एयर कंडीशनिंग प्लांट? इसमें क्या होता है? आपका इनिशियल एक्सपेंस इज़ लेस, नहीं, इनिशियल एक्सपेंस हाई होता है। द एयर सप्लाई इज़ सेंट्रलाइज्ड, यस, सेंट्रली एयर सप्लाई होती है। इंडिविजुअल डिह्यूमिडिफिकेशन नहीं होता और रूम टेम्परेचर इज कांस्टेंट नहीं। अब इसमें क्या होता है, बेसिकली आपकी जो पूरी यूनिट होती है वो आउटसाइड द बिल्डिंग होती है। ये मेनली बड़ी बिल्डिंग या मॉल वगैरह में आपने देखा होगा, या तो फिर जो आपके थिएटर्स वगैरह होते हैं वहाँ जो एसी होती है वो सेंट्रल एयर कंडीशनिंग प्लांट ही होता है मैक्सिमम। तो इसमें क्या होता है, आपका जो प्लांट होता है उसका कंप्रेशर, कंडेंसर, ये सब आउटसाइड बिल्डिंग होता है। और यहाँ से फिर एक आपका इवेपोरेटर होता है जो इससे कनेक्ट होता है। आपको शायद लिंक तो पता ही होगा कि पहले आता है क्या, इवेपोरेटर से एयर पास होती है, ये आपका डक्ट है, ये आपका इवेपोरेटर कॉइल है। यहाँ ब्लोअर लगा रहता है, ब्लोअर से आपकी क्या बोलते हैं, ब्लोअर से आपकी वार्म एयर आएगी, वार्म एयर आएगी, इससे टच होगी तो यहाँ से कूल एयर आपकी आगे जाके जहाँ भी डिज़ायर्ड स्पेस है, रूम है, या जैसे मैंने आपको बताया बड़ी बिल्डिंगों में यही यूज़ किया जाता है। इसकी यूनिट जो जितनी होती है पूरी आउटसाइड होती है, बस डक्ट के थ्रू डिफरेंट उसमें सेक्शन कर दिए जाते हैं जिससे आपकी सेवरल प्लेसेस पे आपको मिल जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लार्ज साइज फैंस आर इक्विप्ड विथ लो कैपेसिटी requirements, direct connected motors, इक्वल केज हाउसिंग और वी बेल्ट ड्राइव। इसमें क्या होता है, वी बेल्ट ड्राइव यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, द सेंट्रीफ्यूगल फैन कंसिस्ट ऑफ एन इम्पलर एंड इसमें होता है आपका हाउसिंग होता है। इसमें होता है आपका हाउसिंग, बेल्ट नहीं होता, डक लाइन नहीं होती, डंपर एडजस्टमेंट नहीं होता। तो ऑप्शन बी इज़ द राइट आंसर। नेक्स्ट, विच टाइप ऑफ फैन इज़ यूज्ड इन इलेक्ट्रिकल मोटर फॉर इंटरनल कूलिंग? बैकवर्ड इंक्लाइंड फैन नहीं, बैकवर्ड कर्व फैन नहीं, फॉरवर्ड कर्व फैन और रेडियल ब्लेड फैन। इसमें रेडियल ब्लेड फैन यूज़ किया जाता है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच फिल्टर रिमूव्स टोबैको स्मोक एंड अदर ऑडोर्स? जितने भी गंध होते हैं उनको कौन ज़्यादा इफेक्टिवली हटा सकता है, रिमूव कर सकता है? तो इसमें आपका इलेक्ट्रिक फ़िल्टर्स होते हैं, जो ये सब ज़्यादा बेटर फिल्टर इनको बोला जाता है। नेक्स्ट, व्हाट इज़ द परसेंटेज ऑफ एफिशिएंसी इन अ फाइन फिल्टर? फाइन बोल रहा हूँ, फिन फिल्टर की एफिशिएंसी होती है आपकी 99.9%। The fan having dash type of blades are preferred in air conditioning system. Forward, forward curved, radial, backward curved और both A and C। तो फैंस आप प्रीफर करते हैं कौन सा? बैकवर्ड कर्व्ड। HEPA stands for high energy particulate air, high efficiency particulate air, high energy particulate air और हाईली इफेक्टिव प्रेशराइज्ड एयर। तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, हाई इफिशिएंसी पार्टिकुलेट एयर। नेक्स्ट, इन अ सेंट्रल AC प्लांट द एक्सपांशन डिवाइस यूज्ड इज constant pressure, thermostatic expansion valve, constant pressure valve, capillary tube, लो साइड फ्लोट valve। तो इसका आपका हो जाएगा थर्मोस्टेटिक एक्सपांशन valve।
Next, the advantage of constant pressure expansion valves are: A. At low load condition, the constant pressure expansion valve maintains a higher suction pressure, thus preventing coil freeze up. मतलब जब आपका लोड ज़रूरत कम होती है, कूलिंग करने की ज़रूरत कम होती है, तब ये हाई प्रेशर देता है, हाई सक्शन प्रेशर, जिससे फ्रीजिंग जो नहीं हो पाती, मतलब इधर उधर जो बर्फ़ एक्स्ट्रा कहीं ना जम जाए, जिससे फ्लो जो होता है उसमें कोई दिक्कत है, तो ये होता है। यस। एंड एट हाई लोड कंडीशंस द कांस्टेंट प्रेशर एक्सपांशन विल मेंटेन एट लो सक्शन प्रेशर। अब यहाँ क्या है, सक्शन प्रेशर लो कर देता है, जिससे क्या होता है, thus reduce the power consumption and protect the compressor against overload। ये भी सही है। So C is the right answer। Damper in an AC system is used for reducing pressure, varying flow rate, both A and B। तो ये दोनों करता है, so option number C is the right answer। So I think this is the last question। Yes। So if you like this video, please subscribe my channel and share this video, and if you want more videos like this, so please comment, so I know that I will make more videos। Thank you for watching।